5 की पावर 171 और आपको बोल दिया गया कि इसमें आपको भाग देना है किससे? 3 से भाग देना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप क्या करोगे? यहाँ पे एक चीज़ देखिए, 5 में यदि मैं 3 का भाग देता हूँ तो शेषफल क्या बचेगा? 2 और 2 की पावर कितनी? 171। तो ये ना करते हुए माइनस वाला कंसेप्ट लगा के देखो। तो 5 में मैं भाग दूँगा, 2 बचा, तो 3 में से 2 में से 3 घटाओगे कितना? -1। तो यहाँ क्या बच जाएगा? -1 बचेगा शेषफल। तो -1 की पावर 171/3। तो -1 की पावर जब अगर विषम संख्या होगी तो वैल्यू क्या आएगी? नेगेटिव में आ जाएगी। तो आपका शेषफल अगर निकालना होगा तो कैसे निकलेगा? जो जिससे आपने भाग दिया था उसमें से ये ऊपर वाला घटा दीजिए। कितना आ गया? घटा दीजिए, माइनस दिया है तो देख लीजिए। तो 3 में से 1 घटाओगे कितना बच गया? 2 आपका इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो